اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں انیکا نثار. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام باخبر. صبح ایک بار پھر آپ کی صبح کو باخبر بنانے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہیں ناظرین. آج ایک ایسا مرحلہ پہنچا ہے جے آئی ٹی کے سامنے وزیر اعظم صاحب پیش ہوں گے. کہا یہ جا رہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کی طبیعت کی یہ بات خلاف ہے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ قانون کی پاسداری یا قانون کی بالادستی کے لیے کسی نہ کسی طریقے سے جے آئی ٹی کے سامنے آئیں گے. اب کیا یہ بات درست ہے, یا جو مخالفین بات کر رہے ہیں کہ اس کے علاوہ وزیر اعظم صاحب کے پاس کوئی چارہ نہیں, وہ بات درست ہے؟ اس حوالے سے بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے میں اپنے پینل کا تعارف کرواؤں گی. روز کی طرح ہمارے ساتھ موجود ہیں راؤ خالد صاحب, ایڈیٹر روز دعوی نائی نیوز. راؤ صاحب جوائن کیا. سہیل اقبال بھٹی صاحب بھی روز کی طرح ہمارے ساتھ موجود ہیں, انالسٹ ہیں. بہت شکریہ سہیل صاحب, آپ نے جوائن کیا. راؤ صاحب, اسٹارٹنگ فرام یو, یہ تاریخی پیشی کہا جا رہا ہے واقعی میں تاریخی پیشی ہے یا تاریخی پیشی کی تاریخ بننے والی؟ میرا خیال ہے یہ کوئی اور تاریخ لکھی جا رہی ہے. وزیر اعظم تو نہیں لکھنے جا رہے, شاید اس ملک کا انصاف کا نظام وہ تاریخ لکھنے جا رہا ہے جس کے لیے یہ ملک بنایا گیا تھا. یہاں پہ انصاف کا بول بالا ہو, لوگوں کو ایکویلٹی بیفور لاء جو ہم کہتے ہیں کہ سب برابر ہوں قانون کی نظر میں, یہ اس کی ایک نظیر قائم ہونے جا رہی ہے. اور یہ سپریم کورٹ کی اور جے آئی ٹی کی بہت بڑی کاوش ہے جس کی وجہ سے یہ ہونے جا رہا ہے. لیکن اس میں ایک عجیب و غریب مثالیں دی جاتی ہیں, کبھی صحابہ اکرام سے وہ مثال جوڑنے کی کوشش کی جاتی ہے, کبھی کسی. تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے اس بات پہ کہ آپ اپنا رویہ, اپنا جو رہن سہن ہے آپ کا, اور جس قسم کی آپ کی اوور آل رہی ہے رسپانس ٹورڈز یہ جتنے الزامات ہیں, وہ بالکل میچ ہی نہیں کرتا. کوئی دور دور تک کوئی مثال دینے کی تک ہی نہیں بنتی کہ جب حضرت عمر سے پوچھا جاتا ہے کہ جی یہ پورا جو آپ نے قمیض بنایا اتنے قیمتی کپڑے کا, تو یہ تو اتنا آپ کے حصے میں آتا ہی نہیں تھا, تو یہ کیسے بن گیا؟ تو ان کو وضاحت دینی پڑی کہ میں, میرے بیٹے نے اپنا حصے کا کپڑا مجھے دے دیا تھا, تو اس وجہ سے یہ بنا. تو آپ اربوں کھربوں کی وضاحت دینے کو تیار نہیں, اور مثالیں دیتے ہیں کہ جی خلفائے راشدین جیسے پیش ہوتے تھے قانون کے سامنے, ہم بھی اس طرح سے پیش ہو رہے ہیں. یہ تو ایک بڑا, میں کہتا ہوں بڑی زیادتی والی بات ہے کہ آپ اس قسم کی ایک چیز کو لے کے پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کے لیے یہاں تک اس کو ڈریگ کر لیں کہ آپ بہت بڑے کوئی نعوذ باللہ کو بننے کی کوشش کریں, نیک پاک فرشتے. گناہ گار ہیں ہم سب لوگ, اللہ تعالیٰ کرے میاں صاحب اس سے چرخرو ہو کے نکلے, لیکن آپ یہ کمپیریزن ایٹ لیسٹ ڈرا نہ کریں. دوسری بات یہ کہ میاں نواز شریف صاحب تھرو آؤٹ اس کیس میں, میاں نواز شریف صاحب پورے اس لوپ میں جس کے پاس یہ رقم ہے یا پیسے ہیں یا فلیٹس ہیں یا قطر کی انویسٹمنٹ ہے یا دبئی کی انویسٹمنٹ ہے یا سعودی عرب کی انویسٹمنٹ ہے, اس میں خود میاں صاحب کی فیملی, میاں صاحب خود کہیں پہ وہ اس میں ریفلیکٹ نہیں کر رہے اس کو کہ میاں صاحب کا کوئی تعلق رہا ہے کبھی اس ساری پوری چیز سے. تو ان کی میرا خیال ہے پیشی اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے. اگر وہ اپنے بیانات پہ ہی جائیں یا ان کی فیملی کے بیانات پہ ہی جائیں تو وہ کیا بتائیں گے جا کے؟ وہ کہیں یہی ہے کہ دادا نے اپنے پوتوں کو ایک وصیت کے ذریعے یا زبانی وصیت کے ذریعے کیا, قطر کے شہزادے کے والد کو کہا کہ جی آپ ان کو دے دیں یہ ساری جو پیسے ہیں یا پراپرٹی ہے واٹ ایور وہ دے دیں. تو اس میں کیا میاں صاحب کا بنیادی طور پہ ہے؟ ہاں, جے آئی ٹی کے پاس اگر تحقیقات جو ہوئی ہیں ابھی تک ایک مہینے کی, اس میں ایسی چیزیں آ گئی ہیں جس میں یہ بات آ رہی ہے کہ میاں نواز شریف بالکل لا تعلق نہیں تھے, بلکہ ان کا بھی کہیں نہ کہیں کوئی شیئر تھا, کوئی حصہ تھا. تو وہ پھر سیریس مسئلہ ہے, اس پہ پھر میاں صاحب کو اپنا وہ پورا جواب دینا پڑے گا. وہ دیکھیں ریلائی کس چیز پہ کرتے ہیں, اپنے پارلیمنٹ کی تقریر پہ کرتے ہیں, قوم سے خطاب پہ کرتے ہیں, یا سپریم کورٹ میں جو انہوں نے اپنی بیان دیا ہے اس پہ کرتے ہیں, کیونکہ تینوں میں بہت زیادہ کنٹراڈکشنز ہیں. بلکہ ایک کو تو سیاسی بیان بھی کہہ دیا ان کے وکیل نے کہ وہ تو سیاسی بیان تھا. تو یہ اس طرح کر کے ان کے لیے مشکلات ہیں, لیکن ان کا براہ راست ان کے اپنے بقول کوئی تعلق نہیں ہے اس پراپرٹیز سے. ٹھیک ہے, تو اگر کوئی بھی تعلق نکل آتا ہے کہیں سے بھی تھوڑا سا, تو میرا خیال ہے وہ جو ایک کہہ لیں جو ہوگا تنکا وہ بہت بھاری ہوگا, اونٹ کی کمر کے اوپر جو کہتے ہیں نا, تو اس طرح سے یہ کیس ہونے جا رہا ہے ان کے لیے. ٹھیک ہے, آج وہ تفصیلات وغیرہ بھی بتانی ہے, کچھ دستاویزات بھی دینے ہیں سہیل صاحب. اساسوں کے اساسے ہی تو بیسک پرابلم بنے ہوئے ہیں, بون آف کنٹینشن بنے ہوئے ہیں. تو یہ اگر اساسوں کی تفصیلات دستاویزات سامنے آ گئے تو اپوزٹ پارٹی کا جو ہے وہ پلڑا جو ہے وہ ہلکا ہو جائے گا, حکومت کا بھاری ہو جائے گا. آپ کو لگتا ہے کوئی ایسے خاطر خواہ چیز لا کر دے سکتے ہیں, کوئی ایسی کوئی ڈاکیومنٹ ہوگی جو اب تک سپریم کورٹ میں نہیں دی, وہ آپ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ انیکا دیکھیے, ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک برسر اقتدار وزیراعظم ایک کرپشن کے سنگین الزامات کے اوپر جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کے سامنے پیش ہو رہے ہوں گے, اور وہ افسران جو پرائم منسٹر کے خود ماتحت ہیں, جن کی ترقیوں کا فیصلہ پرائم منسٹر کرتے ہیں, وہ پرائم منسٹر سے سوالات پوچھیں گے.
اور جو نوٹس جاری کیا گیا تھا وزیر نواشی صاحب کو اور ان سے کہا گیا تھا کہ جو آپ کے اوپر الزامات ہیں ان کی روشنی کے اندر جتنے متعلقہ دستاویزات ہیں یا کچھ اور جو دستاویزی ثبوت آپ سمجھتے ہیں وہ اپنے ہمراہ لے کے آئیے تاکہ تمام سوالات کی روشنی میں وہ آپ سے ریکارڈ بھی حاصل کیا جا سکے. اب ہم آپ کہتے ہیں کہ اگر وہ کچھ اور ایسے دستاویزات ثبوت لے کے جاتے ہیں تو یہ بڑی اچھی بات ہے. پوری قوم یا سپریم کورٹ یا جی آئی ٹی بنانے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہی ہے کہ اگر ان کے اپنے حق میں ان کے پاس کوئی ایسے ٹھوس ثبوت موجود ہیں جو ثابت کرتے ہوں ان تمام اثاثوں کی منی ٹریل سے متعلق جو انہوں نے بنائے, اگر وہ اثاثے درست ہیں, اگر وہ اس کو ثابت کر دیتے ہیں تو یہ بھی انصاف کا بول بالا ہوگا کہ ایک شفاف طریقے کے ساتھ تحقیقات ہوئیں اور ایک ملک کے برسقدار وزیر اعظم نے تمام دستاویزات وہاں پیش کیے اور ان کے بارے میں قانون کے روشنی میں فیصلہ کیا گیا. لیکن اب تک جتنی سماعت ہوئیں اور اب تک جو مختلف حکمرانوں کے بیانات سامنے آئے اس کے اندر نہیں لگتا کہ ان کے پاس کوئی نئے دستاویزات موجود ہیں. سب سے بڑا اس کیس کا جو انحصار تھا, جو عمارت کھڑی کی گئی تھی, وہ قطری خط تھا. قطری خط بھی دستاویزات پر مبنی نہیں تھا, ایک شہزادے کے بیانات کی روشنی میں تھا جو ان کے اس منی ٹریل کو کسی حد تک اسٹیبلش کرنے کو ایک گواہ کے طور کے اوپر پیش ہو رہے تھے. لیکن وہ جب سپریم کورٹ میں تو خط پیش ہوا اور اس کے بعد جب اس قانون کے مطابق اب ٹرائل ہو رہا ہے, اس کی جانچ پرکھ ہو رہی ہے, قطری شہزادہ اب اس جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہونے کو تیار نہیں ہے. تو یہ ایک بڑا دھچکا ہے اس سارے کیس کے اندر. دوسری جانب جہاں پہ یہ ایک مثال قائم کی جا رہی ہے, بیانات آ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر نے جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہو کر ایک نئی تاریخ رقم کی ہے. یقیناً انہوں نے تاریخ رقم کی ہے, لیکن اگر کاش انہوں نے جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا جس طریقے سے مٹھائیاں بانٹی گئی تھیں, تسلیم کیا گیا تھا فیصلے کو, اگر وزیر اعظم نواز شریف صاحب جب اس جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہو رہے ہیں جس کو وہ خود اور ان کی ٹیم انتہائی متنازع بنا چکی ہے, ان کے اوپر ایسے ایسے سنگین الزامات عائد کیے ہیں, اور اس کے بعد جو مختلف سرکاری ادارے ہیں جو جی آئی ٹی نے الزامات سپریم کورٹ میں اپنی درخواست میں اٹھائے ہیں کہ جو سرکاری ریکارڈ ہے اس کے اندر ٹیمپرنگ کی جا رہی ہے, تو آپ اپنا کیس مزید مشکوک بنا دیا آپ نے. آپ اپنے یہی وجہ تھی کہ وہ تو خیر ایک پوری چارج شیٹ کل جو آپ اگر پڑھے اس کو ورڈ بائی ورڈ, وہ تو بہت بڑی چارج شیٹ ہے. پناما سے علیحدہ سے وہ ایک کیس بن گیا ہے اور بہت بڑا. جی, اور وہ کیس بننے جا رہا ہے. ابھی گزشتہ روز جو سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی اس کا بھی احوال ابھی ہم شیئر کرتے ہیں. اب اگر وہ انہوں نے یہ اقدام نہ کیے ہوتے تو شاید ان کی بہتر پوزیشن کے اندر ہوتے, اور جس طریقے کے ساتھ آپ نے, یہی وجہ تھی کہ اپوزیشن کا ایک مطالبہ تھا کہ اگر تحقیقات ہو تو پرائم منسٹر کو اپنے عہدے سے الگ ہونا چاہیے تاکہ وہ تحقیقات کو جو انفلوئنس نہ کر سکیں. گزشتہ روز جو سماعت ہوئی مسلم لیگ نون کی وکلا کی ٹیم نے, اسپیشلی حسین نواز کے وکیل نے 58 منٹ دلائل دیے. ان کے پورے دلائل کا فوکس تھا کہ جی آئی ٹی کے سامنے جب پرائم منسٹر پیش ہونے جا رہے ہیں آج, کسی نہ کسی طریقے سے جو ویڈیو ریکارڈنگ عمل شروع کیا گیا اس کو وہ بند ہو جائے, پرائم منسٹر کی ریکارڈنگ نہ ہو. وہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ اگرچہ کہ ویڈیو ریکارڈنگ ایک اس کی قانونی حیثیت نہیں ہے, لیکن ایک ریکارڈ کو ایکوریٹ رکھنے کے لیے ریکارڈنگ کی جا رہی ہے. خواجہ حاضری صاحب کا کہنا تھا کہ اگر پرائم منسٹر صاحب یا کوئی بھی اور پیش ہوتے ہیں جب ریکارڈنگ ہو رہی ہو تو کنفیوز ہو جاتے ہیں, سائیکولوجیکل پریشر برڈن ہوتا ہے ان کے اوپر, وہ ٹھیک طرح سے جواب نہیں دے پائیں. جب آپ سچے ہوں, آپ کا تمام ٹریک ریکارڈ درست ہو, بھر پھر ایک یا دس ریکارڈنگز ہو رہی ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. لگتا یہ تھا کال وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں جی آئی ٹی سے نہیں, ہمیں ریکارڈنگ سے ڈر لگتا ہے. چلیے, اتنا ضرور ہے کہ وزراء اعظم ہو یا نارمل وزراء, ان کو میڈیا میں آنے کا اتنی عادت ہو جاتی ہے, ان کا ہر لمحہ ریکارڈ ہو رہا ہوتا ہے کہ ریکارڈنگ سے تو پھر نہیں گھبرانا چاہیے. بڑی عام سی بات ہو جایا کرتی ہے کیمرہ ان لوگوں کے لیے, لیکن چلیے یہ بھی نئی منطق سامنے آئی ہے کہ ریکارڈنگ سے کنفیوز ہو جایا جاتا ہے. اگلے ٹاپک کی طرف بڑھیں گے. کنفیوژن ایک اور جگہ پر کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی اور وہ تھی گردشی قرضوں کے معاملے پر. آتے ہی بولا گیا کہ گردشی قرضوں کا معاملہ ختم کر دیا جائے گا, سالو کر دیا جائے گا. لیکن اب 2013 کے گردشی قرضوں, جو اسپیشلی پی ایس او کے حوالے سے پیمنٹس ہیں, کے بارے میں ایک نیا انکشاف ہوا ہے. کیا سہیل صاحب لے کر ہیں؟ انیکا, جون 2013 کے اندر مسلم لیگ نون کی حکومت اقتدار سنبھالتے ہی سب سے بڑا جو کام کیا تھا اور جو قوم کو پریشان کیا تھا کہ بجلی کے پاور پلانٹس بند ہو رہے تھے, ادائیگیاں نہیں ہو پا رہی تھی, اور ڈار صاحب نے راتوں رات چند دنوں کی کاوشوں کے بعد کچھ قواعد کو بلائے طاق رکھتے ہوئے, ریلیکسیشن کرتے ہوئے قواعد کے اندر انہوں نے 480 ارب روپے کا جو گردشی قرضہ تھا اس کو کلیئر کیا تھا, اور کہا گیا دیکھیے ہم نے بڑے زبردست طریقے سے کیا ہے, اور اب 1500 سے 2000 میگا واٹ بجلی بھی اضافی پیدا ہوگی, اور اب دوبارہ سے اس کو سرکولر ڈیٹ کو کریٹ نہیں ہونے دیا جائے گا. ہم بھی خوش ہوئے چلیں قواعد کو اگر فالو نہیں کیا گیا, کہ بڑا مسئلہ تھا اس کو حل کر لیا گیا. اب یہ ایک سرکاری دستاویز میں انکشاف ہوا ہے, 4 سال بعد انکشاف ہوا ہے کہ پی ایس او کو جو ہم نے ادائیگیاں کرنی تھی اس 2013 کے اندر, جو کہ آج تک قوم کو بتایا نہیں گیا, اس وقت وزارت خزانہ نے پی ایس او کے ذریعے ہی پاکستان انویسٹمنٹ بانڈ کے نام کے اوپر 43 ارب 80 کروڑ روپے کا قرض لیا.
कर्ज लिया भारी मार्कअप के ऊपर, वो कर्ज लेके पीएसओ के जिम्मे जो बैंकों के जो वादबात थे वो अदा किए गए। हर साल पीएसओ उसके ऊपर मार्कअप अदा करता रहा अरबों रुपए। अब वो चार साल बाद वो कर्जा जो गर्दशी कर्जे को उतारने के लिए पीएसओ ने लिया था वो मेच्योर हो गया है। जुलाई के अंदर यानी आइंदा माह वो 43.80 अरब रुपए की रकम बैंकों को वापस जानी है और पीएसओ के अकाउंट खाली है। पीएसओ को इस वक्त पहले ही 295 अरब रुपए की उसने वसूलियां करनी है जो कि गर्दशी कर्जे का हिस्सा बना हुआ है, जो कि 400 अरब रुपए से तजावज कर चुका है। बदतरीन सूरत हाल से दो चार है पीएसओ, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर के अंदर भी उसको ऐसी सूरत हाल का सामना नहीं करना पड़ा था। पीएसओ शायद दुनिया की वाहिद इतनी बड़ी एक कंपनी होगी जो तकरीबन 5 से 6 अरब डॉलर से जायद का सालाना बिजनेस करती है और उसकी इस वक्त जो माली हालत है वो इतनी बुरी हो चुकी है कि उसको बयान करना ही बहुत मुश्किल है। और आपने कोशिश की, एक अच्छी टीम लेके आए, एक मार्केट से आपने बड़े कॉम्पिटेंट लोग लेके आए, अब उन कॉम्पिटेंट लोगों को जब आप एक फाइनेंशियल डिसिप्लिन के मुताबिक काम नहीं करने देंगे तो वो कंपनी कैसे परफॉर्म कर सकती है। अब हमने पीएसओ ने वजारत खजाना से ये दरखास्त की है कि जो जून 2013 के अंदर गर्दशी कर्जा उतारने के लिए आपने कर्ज लिया था पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड के नाम के ऊपर वो मिच्योर हो रहा है, लिहाजा हमें अब 43.80 अरब रुपए दीजिए। वजारत खजाना कहाँ से ये रकम देगी? 295 अरब रुपए पहले आपने अदा करने हैं, वो उसका इंतजाम नहीं हो रहा, अभी मीटिंग चल रही है। अनीसा, उस 80 अरब रुपए में से प्राइम मिनिस्टर ने फिर डायरेक्टिव दिया था वो 41 अरब के ऊपर बात तय हुई थी। अब उस 41 अरब रुपए भी वो कर्ज हासिल करके पीएसओ को अदायगी होनी है, उसका भी प्रोसीजर स्टार्ट नहीं हुआ, उसकी मीटिंग होनी है, टर्म्स एंड कंडीशन तय होनी है कि किस इदारे से लिया जाए, क्या मार्कअप रेट होगा, ये होगा। उसके साथ गर्दशी कर्जा जो इतना इसका अल्टीमेटली ये फाइनेंशियल बेसिकली माली बद इंतजामी है, ठीक है, इसका खमियाजा किस तरीके से भुगत रहे हैं? पीएसओ चल कैसे रहा है? जो फर्नस ऑयल की सप्लाई सरकारी तकसीम कार कंपनियों को, हबको को और कैपको को की जा रही है और पेट्रोलियम मसनूआत की चेन सप्लाई चेन है उसको कैसे इंटैक्ट रखा जा रहा है? पीएसओ ने सरकारी दस्तावेज में इंकशाफ हुआ है इस सारे निज़ाम को चलाने के लिए, ढोक बुनियादों के ऊपर चलाने के लिए बैंकों से 143 अरब रुपए का कर्ज हासिल किया हुआ इस वक्त, और इस कर्ज के ऊपर सालाना 5.5 अरब रुपए हम मार्कअप अदा कर रहे हैं। ये कौमी खजाने को भी डेंट पड़ रहा है, शेयर होल्डर की मनी को भी डेंट पड़ रहा है, उसके साथ इसी गर्दशी कर्जे की वजह से और गवर्नमेंट की जानिब से मुकर्रर वक्त के ऊपर पेमेंट न होने की वजह से फर्नस ऑयल का जो बिजनेस है उसकी फरोख्त के अंदर तमाम कंपनियां प्रॉफिट कमा रही है, पीएसओ को 7.5 अरब रुपए का नुकसान हुआ है। पैसे हमने बाद में भी अदा करने हैं लेकिन उसका खमियाजा कौम भी भुगत रही है, कौमी खजाना भी भुगत रहा है, सिर्फ माली बद इंतजामी की वजह से पूरा हमारा पेट्रोलियम मसनूआत की सप्लाई चेन मुतासिर हो रही है। चलिए राव साहब, ये पीएसओ के जो गर्दशी कर्ज है उसको उतारने के लिए अगर आप कर्ज ले लेते हैं तो शाहदार साहब चार्टर्ड अकाउंटेंट है, कोई आम मुंशी तो है नहीं, चार्टर्ड अकाउंटेंट बड़ी मुश्किल से बनते हैं और जीनियस लोग होते हैं, उनको ये समझ नहीं आई थी कि आने वाले 4 सालों के अंदर क्या मसला होगा, जब ये मेच्योर हो जाएगा, जब पैसे वापस देने पड़ेंगे, उस टाइम का नहीं सोचा था या उन्होंने सोचा था कि ऊपर से मनोसलवा उतरेगा उस टाइम? भट्टी साहब ने फाइनेंशियल डिसिप्लिन की बात की, आप ओवरऑल फाइनेंशियल डिसिप्लिन देख रहे हो, उसके बाद आप देख ले कितने जहीन है ये चार्टर्ड अकाउंटेंट साहब, मुझे तो इनकी डिग्री चेक करानी चाहिए मेरा ख्याल है, पढ़े तो लंदन से है मेरा ख्याल है, लेकिन जिस किस्म की ये मैनेजमेंट कर रहे हैं, जाहिर है चार्टर्ड अकाउंटेंट का एक और रोल होता है बिल्कुल डिफरेंट किस्म का, एज फाइनेंस मिनिस्टर आप बिल्कुल एक डिफरेंट किस्म की अप्रोच भी होती है, रोल भी होता है, आपने हिसाब किताब नहीं करना होता या ऑडिटिंग नहीं करनी होती, वो बेसिक फैक्ट्स एंड फिगर्स के तरह आपने इकॉनमी को पूरी, अब पॉलिटिकल इकॉनमी भी आ गई ना, सिर्फ इकॉनमी नहीं है, उसमें बहुत सी चीज़ें आपको, बहुत से उसके एस्पेक्ट्स हैं जिसको आपको देखना पड़ता है, इंटरनेशनल रिलेशंस किस तरह आपके चल रहे हैं, उस पर किस तरह इकॉनमी को आपने एडजस्ट करना है, इंटरनली किस तरह करना है, एक्सटर्नली किस तरह करना है, बोरिंग का जो लेवल जिस पर चला गया। अब ये 2013 का मसला है, अभी तक तो अभी नए तो देंगे उनको पैसे, 80 अरब उन्होंने मांगा था, हमने पहले डिस्कस किया था, अभी इसकी तो बाद में बात आएगी। आप तब देखेंगे जो एक कंपिटेंट आपने अगर खुदा ना खासा लगा ही दिया है कहीं पे बंदा, उसके हाथ पांव बांध के आपने फेंक दिया उसको, अब ये इसका ओवरऑल जो इम्पैक्ट आएगा, ये तो ठीक है कि पीएसओ के अपने अलग उसको नुकसान हो रहा है, जैसा पीआईए डूब रहा है इसको भी डुबो देंगे और फिर प्राइवेटाइजेशन की बातें शुरू हो जाएंगी, ये एक और इंस्टीट्यूशन की हिट होने जा रहा है, इसका नुकसान, फिर आईपीपीज के जो पैसे गवर्नमेंट ने देने हैं वो नहीं दे रही, पीएसओ को नहीं आ रहे हैं, वो एक विशेष सर्कल जिसके हम बार बार बात करते हैं, विशेष सर्कल बनाया हुआ है, उसमें एडजस्टमेंट क्या कर रहे हैं, आप आईपीपीज के थोड़े थोड़े पैसे दे दें ताकि वो पीएसओ की पेमेंट करे, थोड़ा सा ये सर्कल चलता रहे, आप उसको कहते हैं लोन ले लो भाई, तुम आईपीपीज को हम नहीं दे पा रहे, तुम लोन ले लो, और लोन लेता है उसके ऊपर फिर आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, तो ये कौमी इदारे हैं, जब ये इंटरेस्ट पे करते हैं ये जितना उनके ऊपर बर्डन बढ़ेगा वो अल्टीमेटली, क्योंकि ये पब्लिक यूटिलिटी की चीज़ें बेच रहे हैं आपको, पेट्रोल बेच रहे हैं, फर्नेस ऑयल बेच रहे हैं, डीजल बेच रहे हैं, ये बिजली की प्रोडक्शन के लिए तेल जा रहा है, वो हर चीज़ के ऊपर उसका इम्पैक्ट आता चला जाएगा, वो आपको और हमें
भुगतना पड़ेगा, ये सारी चीज़ों का बोझ अल्टीमेटली आप पे पड़ता है। इनके पास गर्दिशी कर्जे का कोई इलाज नहीं, ये बार बार दावे बहुत करते रहे, कोई नहीं। लोड शेडिंग का कोई इलाज नहीं, 2013 से चार साल में कोई एक अपनी ये परफॉर्मेंस बता दे इस हवाले से, गर्दिशी कर्जे के हवाले से और ये लोड शेडिंग के हवाले से, कि कोई उसमें बेहतरी हुई हो। आपने पीएसओ को भी ऑलमोस्ट डुबो दिया है, आईपीपी से अलहदा से नाराज होकर बैठे हुए हैं, वो प्रोडक्शन उन्होंने कम कर दिया है, तो आप कर क्या रहे हैं, ये चार साल में क्या काम किया आप? चलिए, आप कह रहे हैं इनका कोई इलाज नहीं, इलाज की बात करते हैं तो अगले टॉपिक की तरफ भी बढ़ेंगे। इलाज कराने वालों की मुश्किलों का भी कोई इलाज नहीं लगता, लेकिन अब कुछ लगता है कि शायद इसका इलाज ढूंढने की कोशिश की जा रही है। अद्वियात की कीमतें जब दिल करता है कंपनियां बढ़ा दिया करती हैं, और जब दिल करता है गायब कर देती हैं, अद्वियात मिलना बंद हो जाती हैं। लेकिन अब लगता है कि इनके खिलाफ कुछ कार्रवाई होगी। आपको लगता है कि सुहेल साहब, ये जो कहा जा रहा है कि इस हवाले से कार्रवाई होगी अगर अननेसेसरीली प्राइसेस इंक्रीज कर दी गई, तो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी तो पहले भी थी, पहले भी रेगुलेट कर सकती थी। अनिका, ये बात बड़ी हैरान कुन है। वजारत सेहत जब फेडरल चैप्टर था सेहत का, और फेडरल लेवल के ऊपर मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ हुआ करती थी, उस दौर के अंदर भी हैरान कुन तौर के ऊपर ना कोई ऐसी कानून साजी मौजूद थी, ना कोई ऐसा वाज़ह तौर के ऊपर कोई मैकनिज़म मौजूद था जिसके तरीके से अद्वियात की कीमतों में कोई इजाफा किया जाता या उनको रेगुलेट किया जाता। लेकिन गुज़श्ता 2.5 सालों के दौरान इस मामले ने मज़ीद संगीन हो गया, जब कुछ कंपनियों ने मन मर्ज़ी करते हुए मुख्तलिफ अद्वियात की कीमतों में अज़ खुद इजाफा कर लिया, और उसके बाद ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान ने भी उस वक्त कुछ अपनी आंखें बंद किए रखीं, और उसके बाद फिर पता चला जब मीडिया के अंदर ये बात आई, लोगों को मुश्किलात हुई, नैब ने नोटिसेज लिए, नैब में केसेस बने, बेशतर कंपनियों के डायरेक्टर्स को गिरफ्तार किया गया, बेशुमार ने प्ली बारगेन की, वॉलंटरी रिटर्न रकम वापस की और खामोशी से वो घर चले गए। लेकिन कंपनियों ने बेजा मुनाफा कमाने के लिए कीमतों में इजाफा किया। इस वक्त 40 से ज़ायद कंपनियाँ सिंध हाई कोर्ट के अंदर उन्होंने केस किया हुआ है कि हमें कीमतें मनपसंद कीमतें मुकर्रर करने का इख्तियार हासिल है, केस वहाँ पर जारी है। अब ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान को ये ख्याल आया है कि हमारे पास कोई ऐसे वाज़े कानून मौजूद नहीं है जिसके ज़रिए से अद्वियात की कीमतों में मनपसंद तरीके से जिस वक्त जी चाहे आपका इजाफा कर लें, इस प्रैक्टिस को रोकने के लिए कोई कार्रवाई की जा सके। एक मुसवदा तैयार किया गया कानून का, वजारत कानून को भिजवाया गया, वजारत कानून ने उसको वेट किया, और अब ये समरी वफाकी काबीना को अरसाल कर दी गई है। ये नया कानून है क्या? नया कानून ये है कि जो अद्वियात तैयार करने वाली कंपनियां हैं वो अपनी मर्जी से अद्वियात की कीमतों में इजाफा नहीं कर सकेंगी। अगर उन्होंने इस नए कानून जो मंजूर होने के बाद जब नाफिज हो जाएगा इसके खिलाफ वर्जी की, तो ऐसी कंपनियों के खिलाफ जो भी कंपनी मनपसंद कीमत मुकर्रर करेगी किसी प्रोडक्ट की, 1 से 10 करोड़ रुपये उसे जुर्माना आयद किया जाएगा। उसके साथ जो कंपनी के मालिक होंगे, डायरेक्टर्स होंगे, उन्हें 2 साल तक कैद की जाएगी, और उसके बाद उसका लाइसेंस भी मंसूख किया जाएगा। अब ये समरी मूव की गई वफाकी काबीना को, ताकि इसके वफाकी काबीना से मंजूरी के बाद पार्लियामेंट से मंजूरी हासिल करके बाज़ाब्ता ये कानून नाफिज किया जाए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो 1.5 साल कबल अद्वियात की कीमतों में इजाफा हुआ था वो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान की अप्रूवल से हुआ था, 15 से ज़ायद कंपनियों कीमतों में इजाफा हुआ था। नैब रावलपिंडी ने उस शिकायत मौसूल हुई कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी के जो अफसरान थे, जिसके अंदर सेक्रेटरी भी मौजूद थे, एडिशनल सेक्रेटरी मौजूद थे, उन्होंने कंपनी के साथ मिली भगत कर ली है और कंपनियों को एक जरूरत से ज्यादा इजाफा करने की मंजूरी दी गई है। नैब ने तहकीकात शुरू की, उसमें इस्टेब्लिश हुआ, उसके अंदर कंपनियों के डायरेक्टर्स को गिरफ्तार किया गया, सरकारी अफसरान को भी गिरफ्तार किया गया, वो केस एहतसाब अदालत में जेर समात है, उसमें से बेशतर कंपनियों ने रकम वापस भी कर दी है। कानून बनाना बहुत अच्छा इकदाम है कि कोई अपनी मर्जी ना कर सके, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जो ऑलरेडी रेगुलेशंस मौजूद हैं या कानून मौजूद है उसके ऊपर हम अमल दरामद किस तरीके से कर रहे हैं। मौजूदा रेगुलेशंस मौजूद थी, लेकिन हमने कंपनी वाले बहुत बासर लोग हैं, हुकूमती जो भी हुकूमत हो उनके साथ भी उनके मरासिम होते हैं और मुख्तलिफ अफसरान को भी वो मैनेज कर लेते हैं और एक प्रोसेस के तहत जाकर मनपसंद की कीमत हासिल कर लेते हैं। बेसिकली वो प्रैक्टिस रुकनी चाहिए जो ड्रैप के अंदर हुई, कंपनियों ने इजाफी कीमत वसूल की और एस्टेब्लिश हुआ। नया कानून बनना बहुत अच्छी बात है, लेकिन ड्रग रेगुलेटरी के अंदर बैठे हुए लोगों को भी ईमानदारी के साथ इस गरीब आवाम का ख्याल रखते हुए कंपनियों को रोकना होगा कि वो बिला जवाज कीमतों में इजाफा ना करें। राव साहब, ये तो तब होगा जब तमाम लोग अपने काम की तरफ पूरे दंदही से काम करेंगे, यानी उस तरीके से जिस तरीके से बाहर किया जाता है, या उस तरीके से जब अपना कोई काम होता है तो उस टाइम पर तगदो की जाती है उस काम के लिए। अगर चाहे तो कोई मसला तो नहीं है, जिस तरह सुहेल साहब फरमा रहे हैं कि जो रेगुलेशंस हैं उन्हीं के ऊपर अगर अमल दरामद कर लिया जाए तो इतना कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं रेगुलेट करना ड्रग की कीमतों को। रेगुलेशन ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का काम है उसका, ये सारा इसको इम्प्लीमेंट करना। लेकिन इस केस का थोड़ा सा, भट्टी साहब ने बड़ा तफसील से बताया, मैं एक थोड़ा सा ऐड कर दूँ उसमें।
2016 तक कीमतें फ्रीज की गई थी मेडिसिन वगैरह की सारी, उसके बाद कंपनीज को इजाज़त दी गई कि हम इसके गौर करें किस तरह से होना चाहिए पैटर्न, 2.5% उनको इजाज़त दी गई कि आप बढ़ा सकते हैं। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अप 2.5 की आड़ में बेतहाशा बढ़ानी शुरू कर दी, किसी ने 20% बढ़ा दी, किसी ने 30% बढ़ा दी। और दूसरा काम क्या किया, अनफॉर्चुनेटली पता नहीं ये क्यों इस तरह से ये पैटर्न है, सब ने जाके जब उनके खिलाफ जब कार्रवाई होने लगी, सब ने जाके सिंध हाई कोर्ट से स्टे ले लिया। 40 कंपनियां नहीं, मेरे काफ़ी ज़्यादा है, 1000 से ऊपर शायद हों कंपनियां जो जो इस सारे चीज़ों में मुलव्वस, इधर से बढ़ाते हैं उधर से जाके स्टे ले लेते हैं कि जी हमारा राइट है बढ़ाने का, ये नहीं बताते कि 2.5% आपने बढ़ाने, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी भी उनको नहीं बताती जाके। दूसरी तरफ आप आए, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का जो काम है बुनियादी तौर पर, उसका काम है प्राइसेस कंट्रोल करना, रजिस्टर्ड करना मेडिसन्स को, उसके फार्मूले को इंश्योर करना कि जो मालिक्यूल जितने बताए गए हैं मेडिसिन में उतनी वो तादाद पे आ रहे हैं, उसके इंग्रेडिएंट्स उसी तरह से उसी परसेंटेज से उसमें दिए जा रहे हैं जी, बिल्कुल बिल्कुल। वो तीसरी चीज़ जो बिल्कुल जिसकी तरफ तवज्जो ही नहीं दी, जिस पे सबसे ज़्यादा जो कंपनियाँ हैं वो मुनाफा कमा रही हैं, वो है आपके यहाँ जो विटामिन है उनकी कोई रजिस्ट्रेशन की कोई आपने ना कोई लॉ है, ना आपने उसका कोई तरीका कर दिया है, ना फार्मूलेशन दी हुई है, उस पर जिस तरह जिसका दिल करता है बना रहा है, जितनी प्राइस पे चाहता है बेच रहा है, उसको रेगुलराइज नहीं किया गया। तीसरा सेक्टर आपका तिब का है, प्राइवेट उस सेक्टर में कोशिश की गई, अभी तक उसमें भी कामयाबी नहीं हुई। तो ये ड्रैप इतने अरसे से काम कर रही है, ये उसकी टोटल परफॉर्मेंस है। इस वक्त तकरीबन 78,000 मेडिसिन पाकिस्तान में रजिस्टर्ड है, जिसमें तकरीबन मेरा ख्याल कुछ 600 फैक्ट्रीज हैं, बाकी कुछ डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, कोई इम्पोर्टर्स हैं, वो सबको रेगुलेट 14 ड्रग इंस्पेक्टर पूरे पाकिस्तान में कर रहे हैं। अब देख ले क्या उसकी फिर आउटपुट क्या होगी, अगर वो 14 ड्रग इंस्पेक्टर, पहले भी हमने जिक्र किया था कि जब इंस्पेक्शन पे भी जाते हैं तो मिली भगत से जाते हैं आपस में तय करके, जी फलां इंस्पेक्टर दौरे पे आ रहा है तो आप अपने मामला ठीक कर ले जरा। तो ये सारी चीज़ें हो सकती है, थोड़ी सी काविश की ज़रूरत है। इन्होंने बीच में कोशिश शुरू की थी, वो ये थी कि उसको जितनी फार्मूलेशन है दवाई की उसको कंप्यूटराइज कर दिया जाए, उसके मालिक्यूल के हवाले से ऊपर एक जो बार कोड लग जाए उसकी प्रोडक्शन के हवाले से, डेट ऑफ प्रोडक्शन उसके इंग्रेडिएंट्स के हवाले से और कंपनी के हवाले से, एक पर्टिकुलर बार कोड लग जाए उस पर, किसी ने कामयाब ही नहीं होने दिया उस पूरे वो तजवीज़ अभी भी जेरे गौर है, लेकिन कीमतों को मौजूदा सिस्टम में रहते हुए कंट्रोल करना नामुमकिन नहीं है। स्टंट्स की कीमतों में कुछ कीमतों को तय्यून ही कोई नहीं करता था, मनपसंद कीमतें होती थी। सुप्रीम कोर्ट ने जब नोटिस लिया इसी ड्रैप ने, अब मुल्क भर के अंदर स्टंट्स की कीमतें मुकर्रर कर दी, अब रीजनेबल कीमत मुकर्रर है। चलिए हेल्थ की बात कर रहे हैं तो अगला टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, कराची की कुछ बात करते हैं। आपको याद होगा कि कुछ ब्लड किट्स इस तरह की आई थी, गैर मयारी आई थी, कि उसके बाद फिर बहुत सारी बीमारियों के बढ़ने की खबरें भी आने लगी थी, स्पेशली जब गैर मयारी किट्स हों, ब्लड बैंक्स के अंदर मौजूद खून को प्रॉपरली टेस्ट ना किया जा सके तो उसके बाद फिर हेपेटाइटिस, एड्स जैसी बीमारियां फैलने लगती हैं। अब ये कहा जा रहा है कि यूनिफॉर्म किट्स का तायुन किया जाए। राव साहब, आपको लगता है कि जब तक वही वाली बात, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का यहाँ भी किरदार आता है डेफिनेटली, आपको लगता नहीं है कि जब तक इसको प्रॉपरली चेक नहीं किया जाएगा, इसके ऊपर प्रॉपर इंस्पेक्शन नहीं होगी, तब तक चीज़ें सही हो सकती हैं? देखिए, सबसे पहले तो इसमें जो बुनियादी बात है इस खबर में, वो सिर्फ ब्लड ट्रांसफ्यूजन अथॉरिटी जो है वो ऑलमोस्ट जिस तरह ड्रैप की हम बात कर रहे हैं, ये बिल्कुल नकारा होकर बैठी हुई है, कोई उसका काम नहीं है कोई प्रॉपरली वो कर रही चीज़ों को। हालांकि जर्मनी इस मामले में आपको मदद कर रहा है, बाकायदा हेल्प कर रहा है ब्लड स्क्रीनिंग के हवाले से, किट्स के हवाले से, ट्रेनिंग के हवाले से, सारी चीज़ें। दूसरी चीज़ हमने पहले भी डिस्कस की थी कि जो पैथोलॉजिस्ट हैं जहाँ पे भी, जहाँ पे ये किट्स अगर प्रोवाइड भी कर दी जाती है, पैथोलॉजिस्ट की जगह पे टेक्नीशियन उसको बुनियादी तौर पे देख रहे हैं, तो उनको वो एक्सपीरियंस नहीं है उस चीज़ का। तीसरा जो इसका आउटकम जो हो रही है वो ये है कि आपके यहाँ अब हर 8वां बंदा हेपेटाइटिस के किसी ने ABC किसी ना किसी का शिकार है, तो उसकी बहुत एक बेसिक रीज़न ये ब्लड स्क्रीनिंग का ना होना भी, जो खून दे रहा है उसको नहीं पता कि उसके खून में किस किस्म की बीमारियां पाई जाती हैं या नहीं है, या क्लीन है खून उसका, जिसको वो लग रहा है उसको भी नहीं पता। इसलिए इसकी जो रोकथाम है, ये इंसानी ज़िंदगी के हवाले से चीज़ें हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इसलिए इसको प्रॉपर देखने की ज़रूरत है इसको। अच्छा, एक मैं एक छोटी सी पॉइंट ऐड कर दूँ, इस्लामाबाद फेडरल गवर्नमेंट ने अपना खत्म कर दिया ये प्रोग्राम, जबकि इसके अंदर बहुत बड़ी आबादी है। चलिए ठीक है, अभी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक के बाद इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे कि आखिर इस तरीके से अगर खून किसी को दे भी दिया जाता है तो वो उसके काम आने के बजाय उसके लिए बबाले जान बन जाता है, बात करेंगे एक ब्रेक के बाद।
बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले खून के हवाले से बात कर रहे थे कि खून की ट्रांसफ्यूजन, जब ब्लड ट्रांसफ्यूजन होती है तो उसके अंदर कई बीमारियां दूसरे शख्स को लग जाती हैं जिसको वो इन्फेक्टेड खून लगता है, लेकिन इसकी किट्स के हवाले से अब कहा जा रहा है कि यूनिफॉर्म किट्स लेकर आएंगे। सोहेल साहब, डू यू थिंक कि वाकई में ये सीरियसली इसके ऊपर काम हो सकेगा लुकिंग एट द हिस्ट्री ऑफ सिंध हुकूमत? निका, हो सकेगा क्यों नहीं, होना चाहिए, हर सूरत होना चाहिए। यकीनन इनका ट्रैक रिकॉर्ड ये नहीं है, बयानात दिए जाते हैं उसके बाद भूल जाते हैं, लेकिन सिंध ब्लड ट्रांसफ्यूजन अथॉरिटी मौजूद है लेकिन गैर फाल की हुई है, और उसके बाद सिंध भर के अंदर मतलब लेबॉरटरीज़ का एक बहुत बड़ा ये एक धंधा बन चुका है। बेशुमार ऐसे लोग हैं, कुछ तो प्रॉपर इसके पैथोलॉजिस्ट हैं, एक्सपर्ट्स हैं, लेकिन इसके अंदर चूंकि मुनाफा बहुत ज़्यादा है, बेशुमार लोगों ने इसको मुनाफा बख्श कारोबार होने की वजह से मुख्तलिफ लोग जाके ट्रेनिंग हासिल करते हैं, लेबॉरटरी बनाकर बैठ जाते हैं और फिर उसके बाद पैसा बनाना शुरू कर देते हैं, और इंसानी कीमती जानों के साथ खेलने के मुतरादिफ है ये काम। मुझे माना गफलत है, अगर गुज़श्ता दिनों मैंने हम देख रहे थे कि वज़ीर आज़म सिंध ने मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स का दौरा किया और सिंध के अंदर कराची के अंदर स्पेशली तिबी सहूलियात को बेहतर बनाने का वादा किया। अगर वज़ीर आज़म सिंध साहब हफ्ते के अंदर सिर्फ एक रोज़ कराची के अंदर जो तीन चार बड़े बड़े बुनियादी मसाइल हैं उन शोबों के अंदर एक एक उनके लिए दिन मुख्तस कर लें या फोर्ट नाइटली एक दिन मुख्तस कर लें तो ये मसाइल हल हो सकते हैं। ब्लड ट्रांसफ्यूजन अथॉरिटी मौजूद है, अफसरान तनख्वाहें ले रहे होंगे, दफ्तर मौजूद है, घर बैठे होंगे, उसको आप इफेक्टिव नहीं कर रहे सिर्फ, और उसकी स्ट्रिक्ट रेगुलेशन होनी चाहिए, सिर्फ सिंध के अंदर नहीं मुल्क भर के अंदर। हम देखते हैं जहाँ कोई कोई सरकारी हॉस्पिटल है, हम इस्लामाबाद में देखते हैं, पिंडी में देखते हैं, ये लाहौर में देखते हैं, जहाँ पे कोई एक हॉस्पिटल होगा या स्पेशल सरकारी हॉस्पिटल हो उसके आसपास जितनी दुकानें होंगी, ये कमर्शियल प्लाजे होंगे, उसके अंदर 80% जो शॉप्स होंगी वहाँ पे लेबॉरटरीज बनी हुई हैं। अब वो लेबॉरटरीज ब्लड टेस्ट के लिए किन मियार किन स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर रही हैं, नहीं कर रही, कोई चेक करने वाला नहीं है। तो पिछले दिनों यहाँ पर एक सेमिनार था पिम्स के अंदर, वहाँ पर ये बात की जा रही थी, जो मुख्तलिफ लोग ब्लड बैंक में आते हैं, ब्लड देखे जाते हैं, तो 17 से 20% ऐसे केसेस सामने आते हैं जिनके अंदर हेपेटाइटिस की तशखीस हो जाती है टेस्ट करने के बाद। अब अगर किसी लेबॉरटरी के अंदर ऐसी किट्स मौजूद नहीं है और एक स्टैंडर्ड के मुताबिक उनके पास वो उसको टेस्ट नहीं किया जा रहा, तो अल्टीमेटली वो जिसको खून लगेगा आपने एक और बीमारी, एक और जिसको सेहतमंद होना था उसको आप मुंतकिल कर दी। तो सख्ती से इसके ऊपर अमल होना चाहिए, वो सिंध हो या चाहे दीगर सूबे हों। वैसे जब मैं क्लोजिंग आवाज दे रहा, आप सिंध की बात कर रहे हैं, फेडरल का मैं बता रहा हूँ, हेपेटाइटिस का प्रोग्राम यहाँ पर ख़त्म कर दिया गया कि जी सूबों का ये मसला ऐसा रख रहे, हालांकि फेडरल के अंडर फाटा भी आता है और फेडरल कैपिटल इसके अपनी 24-25 लाख आबादी आती है इसके नीचे। पीपल्स पार्टी के दौर तक 2.5 बिलियन उसके लिए एलोकेट किया जाता था, हेपेटाइटिस की दवाई होती थी, तशखीस होती थी, ये स्क्रीनिंग का भी प्रोग्राम होता था। स्क्रीनिंग का प्रोग्राम तो बहुत आला हो गया यहाँ पे इस वक्त, जो मैंने कहा जर्मन एड से एक प्रोजेक्ट हुआ है, पूरे पाकिस्तान में हुआ है, यहाँ पे पर्टिकुलरली उसका बहुत अच्छा इम्पैक्ट आया, लेकिन ये खत्म करने से इसके बहुत ज्यादा नुकसान होंगे। वफाकी दार हुकूमत में तो मदद नहीं दे सकते, इनको अपना अपनी आबादी जो इनके अंदर कंट्रोल में आती है उसके लिए तो फंड एलोकेशन रखनी चाहिए इनको। जिम्मेदारी तो बनती है लेकिन जिम्मेदारी पूरी कितनी होती है, वही वाली बात आ जाती है कि हेल्थ कितनी ज़्यादा प्रायोरिटी के अंदर है, क्या ये मेट्रो बस है, नहीं, क्या ये मेट्रो ट्रेन है, नहीं, तो फिर किस तरीके से प्रायोरिटी में आएगी? प्रायोरिटी के अंदर तो तब आएगी जब ये कोई किसी किस्म की तख्ती लगती हो इसके ऊपर, इस तरह के कामों पे तख्ती नहीं लगा करती, मसला सारा ये है। सिंध के अंदर भी यही हाल है, हेल्थ की तरफ अगर ध्यान देने का ठान लिया है तो फिर उसको प्रॉपर एंड तक लेकर जाया जाए और गोल अचीव किया जाए इस चीज़ का कि प्रॉपर किट्स हों और तमाम बीमारियों का तयन किया जा सके। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे और कराची की बात करेंगे। नाज़रीन, 2 महीने साल में ऐसे होते हैं कि समंदर में तुगयानी की वजह से मछेरों को मछली पकड़ने से रोक दिया जाता है, जून और जुलाई का महीना होता है, और अब प्रॉब्लम ये कि ईद भी इन्हीं महीनों में आ रही है और मछली पकड़ने से रोक दिया गया। अब ऐसे में जो इब्राहिम हैदरी में या आसपास के इलाकों के अंदर रहने वाले गरीब मछेरे हैं उनके घर में फाका कशी का जो सूरत हाल पैदा हो गई है, राव साहब कोई सद्देबाप कोई सोल्यूशन तो निकालना चाहिए। देखिए ये मुस्तकिल एक है मसला, ये नहीं है कि अभी पैदा हुआ है या रमज़ान इस सीज़न में आने की वजह से पैदा हुआ है। जिन मछेरों की माहीगिरों की जो लो इनकम वाले लोग हैं जिनका सारी डिपेंडेंस इसके ऊपर है, उनके बारे में गवर्नमेंट को पहले से प्लान करना चाहिए कि जब 2 महीनों में गवर्नमेंट को पता है कि मछली नहीं होनी, एक तो वहाँ कॉटेज इंडस्ट्री डेवलप करनी बहुत ज़रूरी है ताकि ये जितनी सी फूड आती है ये सारा कैच होता है उसकी वैल्यू एडिशन करके कुछ किया जाए, थोड़ा सा इनको ट्रेन भी किया जाए कि किस तरह से आपने पकड़नी है, कौन सी चीज़ पकड़नी है, कौन सी चीज़ नहीं पकड़नी, फिर उनको ट्रीटमेंट के लिए एक सरकारी तौर पे अगर प्लांट वहाँ पे लग जाए। फंड्स तो मिलते थे आपको, निसार मुराई साहब वाला केस तो याद है डेफिनेटली।
तो फिर ये उन फंड्स का क्या करना जो बेचारे गरीबों जिनके लिए दिया जाता है उन तक हकदार के पास हक पहुंचे ही ना, तो उसका क्या फायदा? आप ऐलान करते रहे, इशार लगाते रहे। दूसरी चीज़ जो इसमें मैंने इस खबर में सबसे जो इम्पोर्टेंट है और बहुत काबिल फिक्र है कि वहाँ पे जो सी लाइफ है जो कुछ कैच करते हैं आप उसकी 75% कम हो गई है, आपके मछली झींगे वगैरह की उसकी जो क्वांटिटी है वो कम हो गई है, उस पर भी तवज्जो देने की बहुत ज़रूरत है। इन गरीबों का ख्याल तो करना ही चाहिए, हर साल इंतज़ाम होना चाहिए जून जुलाई में जब ये बंद होता है तो उनके लिए कोई मुतबादल रोज़गार का इंतज़ाम करें या उनको इस तरह से ट्रेन करें वहाँ पे, उन जैसे मैं कह रहा हूँ वैल्यू एडिशन के लिए कोई प्लांट वगैरह लगा दें, उनके लिए कोई इंतज़ाम वहाँ पर कर दें उनके, ताकि वो उनका जो उनकी इनकम है उसमें थोड़ा सा इजाफा हो जाए ताकि 2 महीने उनके सुकून से ज़रा गुजर सके। दूसरा, सी लाइफ के ऊपर बहुत तवज्जो देने की ज़रूरत है। हम डंपिंग का कल हमने जिक्र किया, समुद्र को जिस तरह हम बेड़ा घर उसका करें, अब सी लाइफ जिस तरह से कम हो रही है, मैसिव वहाँ पे बड़े बड़ी लॉन्चेस आती हैं शिकार करती हैं, उसकी वजह से जो का हो रहा है उसके ऊपर भी तवज्जो देने की ज़रूरत है इन गरीबों की ईद की खुशियों के साथ साथ। सही सुहेल साहब, बात यह है कि इब्राहिम हैदरी के इलाके के अंदर अगर जाकर देख लिया जाए तो इतना ज़रूर पता चल जाता है कि ये मछेरे कोई ऐसे लोग नहीं है कि 2 महीने अगर इनको कुछ ना मिले तो ये आराम से अपनी ज़िंदगी गुजार लेंगे। बहुत ही गुर्बत की हाल में रहते हैं और अक्सर मछेरे जब मछली पकड़ने जाते हैं तो उनके कई खानदान के लोग जो हैं वो उसी के अंदर समंदर के अंदर डूब जाते हैं, कुछ इंडिया की तरफ चले जाते हैं, पकड़े जाते हैं। तो ऐसी मुश्किल सूरत हाल के अंदर वेलफेयर के लिए बहुत सारी एनजीओज तो बनी है लेकिन फिशरीज डिपार्टमेंट खुद क्या कर रहा है? निका, आप ठीक कह रही हैं, बड़ी मुश्किल तरीन सूरत हाल का सामना है कराची में बसने वाले मछेरों को। लेकिन आप ये देखिए कि इंटरनेशनल इदारों की ऐसी रिपोर्ट्स मौजूद हैं कि हमारे एरिया समंदरी हदूद के अंदर दुनिया भर के मुकाबले में वर्स्ट फिशिंग की जाती है। दुनिया के स्टैंडर्ड्स हैं दुनिया के अंदर फिशिंग करने के, लेकिन चूंकि हमने ज़्यादा क्वांटिटी के ऊपर फोकस किया होता है, बारीक तरीन नेट यूज़ करते हैं, छोटी मछली भी यूज़ करते हैं, आलमी इदारों की रिपोर्ट्स है कि इसी तरीके से फिशिंग होती रहे और जिस किस्म का नेट इस्तेमाल कर रहे हैं और स्टैंडर्ड्स को फॉलो नहीं कर रहे तो अगले 20 से 25 साल के अंदर पाकिस्तान की समंदरी हदूद के अंदर बुरी तरह से आबी हयात मुतासर होगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इस तरह की वर्स्ट फिशिंग करने के बावजूद, बड़ी ह्यूज क्वांटिटी के अंदर फिशिंग करने के बावजूद, इन मच्छरों की जो जिंदगी है वो नहीं बदल रही, वो वजीफे का आज डिमांड कर रहे हैं, वो डिमांड कर रहे हैं। उनकी ग्राउंड पे जाएं, उनकी जाके उनके हालात देखें, उनकी मौसी हालात देखें, उनका रहन सहन देखें, तो जिस तरह एक मजदूर भी और बड़ी मुश्किल से जो जिंदगी बसर कर रहे हैं, ना उनका कोई लाइफ स्टाइल है, ना उनके पास कोई बुनियादी सहूलियात है उनको मैसर हैं, ना पानी की वहाँ पर सहूलियात है, बस अपनी वो जिंदगी पूरी कर रहे हैं। अगर यहाँ पर एक जो सिंध का फिशरीज डिपार्टमेंट है इसने अगर कुछ तरीक़ाकार तय किए होते और जिस तरह राव साहब ने कहा कि यहाँ पर अगर हम वैल्यू एडिशन कर रहे होते इन्हीं मछेरों की ज़िंदगियाँ बहुत बेहतर होती और यकीनन आज उनको इस मौके के ऊपर जब फिशिंग मजबूरन बंद करना पड़ती है तो उन्हें फाका कशी की सूरत हाल से दो चार ना होना पड़ता, उन्हें ईद के मौके के ऊपर यूँ मदद तलब ना करना पड़ती। लेकिन अब चूंकि इस सूरत हाल का सामना है, लॉन्ग टर्म प्लानिंग की ज़रूरत है, यहाँ पर वैल्यू एडिशन करने की ज़रूरत है, उसके साथ इस मौके के ऊपर जब रमज़ान है और आगे ईद आ रही है, सिंध गवर्नमेंट को चाहिए को यहाँ पर कोई इतने बड़े को लाखों के तादाद के अंदर मछेरे मौजूद नहीं है, इन फैमिलियों को फोकस करते हुए रमज़ान के अंदर भी वहाँ पर या तो आप कोई सस्ता बाजार लगाइए, इनको स्पेशल रिलीफ दीजिए कि उनको अशिया खुर्दनोश मिल जाए, और ईद के मौके के ऊपर इनको कोई ऐसा इंसेंटिव देना चाहिए कि चलें इनके अंदर इनके घर के अंदर भी ईद की खुशियाँ मौजूद हों क्योंकि इनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है अपने माली वसाइल। भट्टी साहब, पंजाब से कोई खैर की खबर तो आती नहीं, काबिल तकरीर मिसाल है इनके लिए। वहाँ पे वो भट्टा मजदूरों के बच्चों को स्कूलिंग के लिए शुरू किया एक प्रोजेक्ट, उन्होंने शायद 7800 या 7800 बच्चे वो स्कूलिंग के लिए उनको कर लिए। इसी तरह से इनके साथ भी किया जा सकता है, इस किस्म का कोई ना कोई प्लान किया जा सकता है इनके साथ। सही, चलिए वजीफा मांगा ईद पे इन मछेरों ने, पता नहीं वजीफा दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, लेकिन ये रेकरेंट प्रॉब्लम है, हर साल आने वाला प्रॉब्लम है और बिलखसूस ऐसे सालों के अंदर जिस सालों में जून जुलाई के महीनों में रमजान और ईद आए, कम से कम इन सालों के अंदर तो सिंध हुकूमत को कुछ करना चाहिए, इनको प्रॉपर ट्रेन भी करें और साथ ही साथ इनकी वेलफेयर के लिए भी काम करें। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। एक वादा किया जाता है पेट्रोलियम की मार्केटिंग करने वाली कंपनियों की तरफ से कि हम स्टोरेज बनाएंगे उसके बाद फिर पेट्रोलियम बेचना शुरू करेंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अब ओगरा ने इसके ऊपर कदम उठाने की बात की है। सुहेल साहब, हमने पहले भी इस हवाले से बात की थी कि बहुत सारी ऐसी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं जिन्होंने स्टोरेज नहीं बनाई लेकिन उसके बावजूद भी वो पेट्रोलियम मसनूआत बेच रही हैं। कुछ स्टेप, कोई इकदाम ओगरा की तरफ से? अनिका, 3 से 4 ऐसी कंपनियाँ थी जिन्हें मना किया गया था या प्रोविंस की रिस्ट्रिक्शन थी कि आप इस सुबह से बाहर काम नहीं कर सकते चूँकि आपने भी मतलूबा स्टोरेज तमीर नहीं की, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने दीगर सूबों में जाके काम शुरू किया। ओगरा ने मॉनिटरिंग की,
शोकॉज नोटिस जारी किए, उनके खिलाफ कार्रवाई जारी है। लेकिन उग्रा ने जो नया हिदायतनामा जारी किया है, 26 ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को अपनी पेट्रोलियम मसनूआत की मार्केटिंग करने से रोक दिया है। चूंकि जो उग्रा ने लाइसेंस जारी किए थे उसकी ये बुनियादी शर्त थी कि जब तक आप अपनी ऑयल स्टोरी तमीर नहीं करेंगे उस वक्त तक आप अपनी पेट्रोलियम मसनूआत की मार्केटिंग नहीं कर सकते, और उसके साथ साथ अपने जो फ्यूल स्टेशन हैं वो भी तामीर नहीं कर सकते। और इन कंपनियों को बड़ी सख्ती से वार्निंग दी गई है, क्योंकि ये कंपनियां कोशिश करती हैं, चूँकि जो स्टोरेज है उसके ऊपर भारी सरमायाकारी होती है, इनकी कोशिश ये होती है कि आपने चलें रूल्स को फॉलो करते हुए, शरायत को पूरा करते हुए लाइसेंस हासिल कर लिया, तो किसी न किसी तरीके से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर अपना फ्यूल स्टेशन बना लें। और चूंकि मुख्तलिफ अज़राए से स्मगलशुदा मसनूआत भी बहुत ज़्यादा आती हैं, जब डिमांड क्रिएट होती है तो स्मगलर्स को भी बेनिफिट मिलता है कि उसकी जो प्रोडक्ट है उसकी मार्केट में खपत मौजूद है, तो वो ऐसी कंपनियों को अपनी प्रोडक्ट सेल कर देते हैं, तो जिसके नतीजे में पूरा जो आपका सप्लाई चेन है, जो आपकी क्वालिटी की पेट्रोलियम प्रोडक्ट है वो डिस्टर्ब होती है। उस प्रैक्टिस को डिस्करेज करने के लिए इन कंपनियों को वार्न किया गया कि आप मार्केटिंग नहीं करेंगे जब तक आप अपनी स्टोरी तमीर नहीं करते। उसके साथ 11 ऑयल मार्केटिंग कंपनियाँ ऐसी हैं जो पहले से काम कर रही हैं, जिनके पास पहले किसी हद तक स्टोरेज भी मौजूद है, लेकिन रिक्वायर्ड स्टोरेज नहीं है कि वो चारों सूबों के अंदर अपना ऑपरेशन जारी रख सकें। उन्हें भी मुख्तलिफ सूबों के अंदर रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है। जो कंपनी उसकी वायलेशन करेगी उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। ये एक अच्छा इनिशिएटिव है कि ओग्रा ने पहले यहाँ पर पाकिस्तान में 11 से 12 ऑयल मार्केटिंग कंपनियाँ थी, अब जैसे सीपेक आया, यहाँ पर इंडस्ट्रियल एक्टिविटी एक्सपेक्टेड है कि बढ़ेगी, ट्रांसपोर्टेशन बढ़ेगी, तो उस वजह से मार्केट के अंदर एक कंपटीशन क्रिएट करने के लिए नए लाइसेंस जारी किए गए, लेकिन कहा गया कि आपने इन शरायत को पूरा भी करना है। यही वजह है कि जब मार्केट में कंपटीशन क्रिएट हो, इस वक्त एक ऐसी ऑयल मार्केटिंग कंपनी है जो मुल्क की तारीख में पहली मरतबा जो गवर्नमेंट का अनाउंस्ड रेट है वो उसके ऊपर भी 50 पैसे से 1 रुपये फी लीटर रमजान के अंदर रिलीफ दे रही है। ऑब्जेक्टिव क्या है, कंपटीशन था, वो अपने ज्यादा कस्टमर गेन करना चाहती है, उन्होंने एक अच्छी प्रैक्टिस के तहत एक इंसेंटिव दिया है। उसके साथ एक और अच्छा काम हुआ है, गैस कंपनियां बड़े अरसे से आवाम को गैस सार्फिन को चीट कर रही थी। आप हमें जो गैस बिल जारी होते थे, अगर हमें कोई शिकायत है तो बिल के फ्रंट के ऊपर एक नंबर दर्ज होता था, अगर आपको कोई शिकायत है तो इस नंबर पर कॉल कीजिए। दो नंबर होते थे, एक नंबर पे आप कॉल करते हैं वो टोल फ्री नंबर था, वो हमेशा बंद रहता था, वो गैस कंपनी के हेडक्वार्टर में लगा हुआ था। दूसरा नंबर था ओग्रा के रजिस्ट्रार का, तो जितने सार्फिन थे वो उस नंबर को डायल करते थे, ओग्रा के रजिस्ट्रार कॉल्स अटेंड करते थे, कंप्लेंट एड्रेस दर्ज करते थे, लेकिन वो कंप्लेंट रिकॉर्ड करना और उसको एड्रेस करना गैस कंपनी का और मुतलका रीजन का काम था। सुई सदरन और सुई नौदरन ने बड़े खूबसूरती से ये काम जो उन्होंने खुद करना था ओग्रा पे डाला हुआ था। अब नई हिदायतनामा जारी हुआ है, एक तो बिल को उन्होंने गैस के बिल को आसान कर दिए गए हैं, और तमाम गैस सार्फिन के लिए उनको गैस जो उन्होंने अपना टोल फ्री नंबर को गैर फाल किया हुआ था उसको एक्टिव करवाया गया है, और फ्रंट पे लिखा गया कि अगर किसी गैस सारे को गैस लीकेज हो रही है या उसे किसी मुश्किल का सामना है तो उसने बराह रास्त इस नंबर पे कॉल करे और गैस कंपनी पाबंद है उसको अटेंड करने की, अगर उसके ऊपर सार्फीन को रिस्पॉन्ड नहीं किया जाएगा तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। ठीक है, चलिए तो चलिए अच्छी बात है, लेकिन इतना जरूर है राव साहब के वो 2015 के अंदर जब पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत पैदा हुई थी साल के शुरू के अंदर और लोग लाइनों में लगे हुए थे, तो उसी टाइम पर यह सवाल उठाया गया था कि एक सर्टन अमाउंट ऑफ डेज होते हैं उसके लिए आपने स्टोर करके रखना होता है पेट्रोलियम मसनूआत। बाद में पता चला था कि वो पेट्रोलियम को पेट्रोल को स्टोर ही नहीं किया गया था जिसकी वजह से किल्लत पैदा हो गई। अगर कोई सिचुएशन नागहानी आफत आ जाए या खुदा न खास्ता कोई प्रॉब्लम आ जाए और स्टोरेज ना हो तो मुल्क का पहिया तो जाम हो गया। बिल्कुल, ये बड़ा सीरियस प्रॉब्लम हुआ है। दूसरा, यहाँ पर हमारे पैनिक बटन भी दब जाता है समटाइम्स, लोग आप अभी कह दें कि जी कल से शॉर्टेज होने का खतरा है तो अभी इतनी लाइनें लग जाएंगी पेट्रोल पंप से, पेट्रोल खत्म हो जाएगा और कल बेशक अवेलेबल ही हो लेकिन आज के लिए एक अजाब खड़ा हो जाएगा पूरे मुल्क में। तो ये थोड़ा सा है, हम लोग भी थोड़ा सा कह लें कि जल्दी आ जाते हैं, वो कहते हैं कि कौवा कान ले गया तो कौवे के पीछे भाग पड़ते हैं बजाय इसके कान देखे कान है या नहीं है, इस किस्म के एटीट्यूड की वजह से लोग फ़ायदा भी उठाते हैं उसका। ये जो पर्टिकुलरली केस है इसमें हमने पहले डिस्कस किया था, जो मुख्तलिफ ये कंपनीज़ हैं ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़, इनको एक सूबे में इजाज़त देगी या एक जगह पे इजाज़त देगी तो ये मुख्तलिफ सूबों में जाके इन्होंने उसकी लाइसेंसिंग शुरू कर दी। तो उसमें ओग्रा का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इसमें। ये जब किसी पेट्रोल पंप की एक की लगाने की इजाज़त दी जाए, CNG स्टेशन लगाने की इजाज़त दी जाती है, 7 से 8 तकरीबन उसके NOCs होते हैं मुख्तलिफ जगहों से, म्यूनसिपलिटी से लेके तो ओग्रा तक उसके वो NOCs होते हैं। वो जब तक कम्प्लीट नहीं होते वो कंपनी आपको इजाज़त नहीं दे सकती, पेट्रोल लाइसेंस नहीं दे सकती आपको पेट्रोल पम्प लगाने के लिए। तो उसकी
ओग्रा को पूरा विजिलेंट रहने की जरूरत है, बजाय इसके कि लग जाए उसके बाद आप नोटिस देना शुरू करें। पहले केसेस में भी यही हुआ कि पेट्रोल पंप लग गए, उसके बाद नोटिस दे दिया, उसके बाद वो कहते हैं जी हमने तो नोटिस इशू किया, हम तो बड़ा एफिशिएंटली काम करें। लेकिन बात यह कि जब ये सारा प्रोसेस हो रहा होता है, आपको पता है आपके उस वक्त विजिलेंस आपकी ठीक होनी चाहिए कि आपको पता चले कौन सी कंपनी अपने हद से बाहर जा रही है, कहाँ पर जाके कर रही है। फिर इमीडिएटली बहुत स्ट्रिंजेंट एक्शन इसका होना चाहिए, सख्त तरीन उसका एक्शन, ताकि दोबारा वो इस किस्म की हरकत ना करें। ये नोटिस देते हैं, नोटिस देने के बाद बैठ जाते हैं, फिर वो कहीं कोर्ट से जाकर स्टे ले लेगा, वो कंपनी नहीं लेगी, पेट्रोल पंप वाला चला जाएगा कोर्ट में, जी मेरा इतना खर्चा हो गया, करोड़ों रुपए मेरे लग गए तो मैं क्या करूं इसका। दूसरे इसकी फिर ये ओग्रा की एक हैंडीकैप है कि उसके पास वो टूल नहीं है, इंतजामिया पुलिस ये वो, कि वो इन चीजों को फिजिकली रोक सके, जाके पंप को सील कर सके या बंद कर सके। प्रॉब्लम है, मसला होता है, डेफिनेटली कोऑर्डिनेट करने को। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, कुछ पेट्रोलियम मसनूआत की बात कर रहे हैं तो जरा इसी को आगे लेकर चलते हैं। मिट्टी के तेल के बारे में बात करते हैं, जो एक आम सारिफ ने, एक गरीब आदमी ने इस्तेमाल करना होता है चूल्हों के लिए कह लीजिए, बहुत सारे और कामों के लिए, लेकिन इसकी भी स्मगलिंग हो रही है। जब तक कानून की पासदारी करने के लिए कानून के लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी सामने नहीं आएंगी, तब तक तो इस तरह से होता रहेगा। सोहेल साहब, अभी लेटेस्ट क्या हो? निकल लेटेस्ट ये है कि एफपीआर के कस्टम इंटेलिजेंस विंग ने एक कार्रवाई की है, और उन्होंने एक जनूबी कोरिया से इम्पोर्ट की गई थी स्पिरिट, वो जब उसको चेक किया गया, और ये काफ़ी सालों से ये प्रैक्टिस जारी थी, जब से हाई स्पीड डीजल और मट्टी के तेल की कीमत में फ़र्क पड़ा 45 से 50 रुपये फी लीटर का, उसकी तफसील में आगे चल के बताऊंगा जिसकी वजह से ये सारा काम चल रहा है। तो मुख्तलिफ मौका परस्त लोगों ने और मुनाफाखोरों ने, जब आपको आपको एक कशिश मौजूद हुई कि पर लीटर 50 से 60 रुपए लीटर आप मुनाफा कमा सकते हैं, दुनिया के अंदर किसी बिजनेस के ऊपर या किसी प्रोडक्ट के ऊपर इतना मुनाफा नहीं हो सकता, तो उन्होंने क्या किया कि स्मगलिंग शुरू हो गई। पाकिस्तान के जो इम्पोर्ट पॉलिसी है उसके मुताबिक सिर्फ ऑयल मार्केटिंग कंपनियाँ ही मट्टी का तेल इम्पोर्ट कर सकती हैं या फिर मुल्की रिफाइनरियाँ तैयार करती हैं। मुल्की रिफाइनरियाँ एक लिमिटेड क्वांटिटी के अंदर ये तैयार करती हैं, और उसके बाद ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को भी एक अपनी एक जस्टिफिकेशन दे के लिमिटेड हद में इंपोर्ट करने की इजाज़त है। इन कंपनियों ने क्या, कुछ प्राइवेट कंपनियों ने ये काम किया जिनके पास ओएमसी का लाइसेंस भी नहीं था, स्पिरिट के नाम के ऊपर इम्पोर्ट किया गया, और काफ़ी अरसे से सिलसिला जारी था। इस मरतबा पकड़े गए, एफबीआर की टीम ने पकड़ लिया, जब वहाँ पर कुछ लोग चेंज हुए, शायद को ऑनेस्ट टीम आ गई, वरना मट्टी के तेल की स्मेल और स्पिरिट के स्मेल से ही आपको पता चल जाता है कि ये इसके अंदर है क्या। लेकिन 36,000 मैट्रिक टन मट्टी के तेल अब तक इंपोर्ट होकर पाकिस्तान आ चुका है स्पिरिट के नाम के ऊपर, और स्मगलिंग भी होती रही है, और वो उसके बाद फरोख्त हो गया मार्केट के अंदर। हुआ ये क्या है, साढ़े तीन साल कबल वजारत खजाना ने और एफपीआर ने जो मट्टी के तेल का फार्मूला था, जो 1998 के अंदर चौधरी निसार अली साहब वजीर पेट्रोलियम थे, उन्होंने मट्टी का तेल और हाई स्पीड डीजल की जो अंदर म्यार है, सिर्फ म्यार का फर्क है, मट्टी के तेल को आप ज्यादा रिफाइन कर दें तो हाई स्पीड डीजल बन जाता है। उन्होंने इसके मिक्सिंग रोकने के लिए 1998 के अंदर मट्टी के तेल और हाई स्पीड डीजल की कीमत के दरमियान फर्क खत्म कर दिया था। वजारत खजाना ने 3.5 साल कबल जब कीमतें ऊपर नीचे जा रही थी, तो मट्टी के तेल की कीमत अचानक इजाफा करना रोक दिया, और ये डेलिबरेटली ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने ये काम करवाया। आलमी मार्केट के अंदर कीमतें गिर रही थी, इनको लॉस का सामना था, मट्टी का तेल ऐसी प्रोडक्ट थी जो इनके लॉस को कवर कर सकती थी, और इन्होंने फिर क्या किया, वजारत खजाना ने और एफपीआर ने जब कीमतें हर माह अनाउंस होती थी तो इसके ऊपर इसकी कीमत को फ्रीज रखा गया कि हम नहीं बढ़ा रहे टैक्स है, चूंकि टैक्स की अगर ना भी इसके ऊपर आप चार्ज करें तो बड़ी मामूली शर है, उसकी कीमत का फर्क क्रिएट किया गया कि गरीब आवाम का फ्यूल है, गरीब का चूल्हा जलना, इसलिए नहीं बढ़ा रहे। 40 से 50 रुपये के दरमियान इसकी कीमत रही, और हाई स्पीड डीजल की कीमत थी 70 से 75 रुपये। अब सब लोगों ने क्या किया, ऑयल मार्केटिंग कंपनी बेशतर कंपनियों ने, उन्होंने इसको ख़रीदा, मार्केट से भी उठाया, मार्केट के अंदर इसकी इस वक्त भी शॉर्टेज है। 45 रुपये फी लीटर वाला मट्टी का तेल आज आप किसी भी शहर में चले जाएं 100 से 110 रुपये लीटर मिलेगा गरीब को, जिसके नाम के ऊपर इसकी कीमत नहीं बढ़ाई जा रही। इसकी इस प्राइस डिफरेंस का जो फार्मूला था, सब कंपनियों ने भी भरपूर फ़ायदा उठाया है, कौमी खजाने को भी अरबों रुपये का नुकसान पहुँचा है, और कंपनियाँ जिनके पास लाइसेंस था, आज आप वजारत पेट्रोलियम में जाएँ, कॉरिडोर के अंदर लोग चक्कर लगा रहे होंगे वजीर पेट्रोलियम के दफ्तर के, काइंडली हमें मट्टी के तेल का परमिट दे दें, हम किसी रिफाइनरी से हमें मट्टी का तेल मिल जाए। खुदारा वजारत खजाना और एफपीआर, गरीब आवाम को रिलीफ के नाम के ऊपर उनसे ओवर चार्जिंग हो रही है, 50 रुपए पर लीटर मट्टी का तेल उन्हें नहीं मिल रहा, बड़े लोग माफिया इससे अरबों रुपए मुनाफा कमा रहे हैं, टैक्स की मद में कौमी खजाने का नुकसान हो रहा है, इसको रोकिए, और गाड़ियों के इंजन भी तबाह हो रहे हैं मिक्सिंग की वजह से। राव साहब, ये अजीब मसला ये है कि कदम उठाया जाता है गरीब के नाम पर, गरीब के लिए, फायदा गरीब को नहीं होता, अमीर को होता है। ये माफियाज इस तरीके से किसी ना किसी तरीके से चीजों को कैटर कर लेते हैं।
क्या इन माफियाज की मिली भगत होती है, कोई अंदरूनी हाथ होता है जो इनको इतनी टेक्निक्स पता होती हैं, या फिर वैसे इतने जीनियस होते हैं? ये सिसिलियन माफिया तो नहीं कहूँगा, लेकिन माफियाज पाकिस्तान में बहुत सारे हैं और जहाँ आप जाते हैं आपको ये माफिया मिलता है, भिखारियों से ले गए तो ये ऑयल कंपनीज तक, और ये जो दूसरी कंपनी जो इम्पोर्ट कर रही थी, और ख़ास तौर पर कस्टम का माफिया जो है इसमें आप देखें, उन्होंने कहा जी कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई है, जिन्होंने वो क्लियर किया है उस स्प्रेड को, उन्हें सबसे पहले पकड़ना चाहिए। स्प्रेड मिट्टी के तेल को स्प्रेड करके क्लियर करते रहे हैं, उनको कौन पकड़ेगा? किसी का नाम आया, कौन लोग थे जो इतनी बड़ी तादाद में ये क्लियर करते रहे, जिसकी बुनियाद पे आप कार्रवाई कर रहे हैं? कोई तो वजह होगी ना उसकी। आप अगर कार्रवाई कर रहे हैं तो एक क्राइम कमिट हुआ है, उस क्राइम में कस्टम के जो लोग इन्वॉल्व थे वो कौन लोग थे, उनके नाम भी सामने आने चाहिए, किस तरह से ये सारा कुछ हो रहा था। दूसरा, ये जो फैसला भट्टी साहब कह रहे 98 में हुआ था, उसका इतना अच्छा इम्पैक्ट आया था कि जी पेट्रोल और डीजल आपको खालस मिलने शुरू हो गए थे, वो प्राइसेस में डिफरेंस ना होने की वजह से, वरना उससे पहले और अब भी ये मिट्टी के तेल की मिक्सिंग जो है ना, उससे बहुत सीरियस किस्म के प्रॉब्लम क्रिएट हो रहे हैं। नो डाउट उसमें मुनाफाखोरी अपनी जगह पे जो वो कर रहे हैं, मैं तो हरामखोरी कहूँगा, मुनाफाखोरी तो नहीं है ये, आप लोगों को इतनी तकलीफ पहुँचा रहे हैं चीज़ों के हवाले से। दूसरा, नुकसान जो ओवरऑल आम आदमी का नुकसान, ना सिर्फ जेब पे उसके बोझ बन रहा है, उसकी जो गाड़ी है, जो चीज़ है, उसका अलहदा से उसको कह ले कि मेंटेनेंस के ऊपर खराब भी हो जाती होंगी, सीज भी हो जाती होंगी जब नाकस पेट्रोल आपको मिलेगा। ठीक है, पेट्रोलियम की बात कर रहे हैं तो ज़रा पेट्रोलियम से अरब ममालिक जहन में आते हैं और अरब ममालिक में आजकल बड़ी कशीदगी है, तनाव है, कतर का बॉयकॉट किया हुआ है 3-4 ममालिक ने, और इन 4 ममालिक के बॉयकॉट करने की वजह से कतर में ग़िज़ाई किल्लत की बातें भी आने लगी थी। आपको याद होगा तुर्की ने, ईरान ने, मोरक्को ने, तमाम ने खुराक जो है वो कतर में भिजवाई, लेकिन वहाँ के ताजर भी बड़े जहीन हैं, उन्होंने कोई ना कोई तरीका ढूंढ ही लिया कि किसी ना किसी तरीके से जो प्रॉब्लम है उसको सलूशन निकाला जाए। सलूशन निकालने के मामले में वैसे तो कतर के और भी बड़े बड़े सलूशन हैं जो पाकिस्तान के भी बड़े काम आए, पाकिस्तान के लोगों के बड़े काम आए, लेकिन उन सलूशन को साइड पर रखते हुए यहाँ गाय भैंसें मंगवाने लगे हैं वो ऑस्ट्रेलिया से, अमेरिका से। अब डेफिनेटली ये अमेरिका का बिजनेस है, ये तो नहीं रुक सकती ना फ्लाइट राव साहब। जिन सॉल्यूशंस की आप बात करें वो पाकिस्तानियों ने निकाले हैं, कतर को इस्तेमाल किया उन्होंने वो इस किस्म का लें। अब देखिए, ये है जो अपने मुल्क से जो लॉयल्टी है या मोहब्बत है, ये उसकी निशानी है। हमारे यहाँ खुदा ना खास अल्लाह ना करे इस किस्म क्राइसिस हो तो ये माफियाज की जब हम बात कर रहे हैं, जिसको पूरी तरह कैश कराएंगे बजाय इसके मदद करें, ये मुल्क एक क्राइसिस में है, उसकी मुश्किल में है, तो उसकी मदद करें, ये उल्टा लूटना शुरू कर, किल्लत नहीं होगी फिर भी शो करेंगे, हाँ, किल्लत है महंगी बेचेंगे। बिल्कुल, ये अब रमजान शरीफ की सबसे बड़ी मिसाल है हमारे सामने, इतनी डिमांड भी नहीं होती जितना चीज़ों को बढ़ा दिया जाता है, तो इन्होंने बड़ा स्टेप इन राइट डायरेक्शन, और उसने अपने बुलवतनी का सबूत दिया कि उसने फौरी तौर पर कहा कि जी डेयरी प्रोडक्ट्स, क्योंकि वो UAE वगैरह उधर से लेते हैं, कोई 80% उनकी आती है सऊदी अरब UAE से, तो उन्होंने फौरी तौर पर उसका हल निकालने की कोशिश की कि चलो जितनी जल्दी हो सकता है कम से कम ये एटलीस्ट मिल तो शुरू हो। उनके लिए मेरा ख्याल है 2-3 महीने में फैक्ट्री भी वो लगा लेंगे और ये काम भी शुरू कर लेंगे और ये इस पर काबू पाने की कोशिश करेंगे। फिर वो जो होती है फार्मिंग जो होती है ग्रीन हाउसेज वगैरह बना के सारा वो फार्मिंग करके वेजिटेबल उसकी भी वो कसर पूरी कर लेंगे। ये एब्रप्टली हुआ है, ये ओवरकम कर लेंगे, क्योंकि जो जब आप एक सिंसियर होते हैं, अपने मुल्क के साथ सिंसियर होते हैं, अपनी कॉज के साथ सिंसियर होते हैं, तो ऐसी चीज़ों पर ओवरकम करना कोई मुश्किल नहीं है। ये एक अच्छी मिसाल इसने कायम की, मेरे ख्याल बहुत से लोग इसको फॉलो करेंगे। ठीक है, क्विकली सोहेल साहब, आपको नहीं लगता ये जहमत के लबादे में रहमत आ गई है कतर के लिए, जिस तरीके से वो सेल्फ सफिशिएंट होने लगे हैं बहुत सारे मामलों में? अनिका देखिए, कतर मौशी तौर के ऊपर इंतहाई मुस्तहकम मुल्क है गल्फ कंट्रीज के अंदर, पर कैपिटल उनकी बहुत ज्यादा है, उनके पास ज़र मुबादला के ज़खायर बहुत ज्यादा हैं, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर उनकी इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा है। तो हमने जिस तरीके से कतर को साइडलाइन करने की कोशिश की है सऊदी अरब ने, कि आप इस तरह की मौशी उनका बायकॉट करके आप उनको अपनी शरायत मनवा लेंगे, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। उन्होंने हर चीज़ का, हर पैसा आपके पास मौजूद है, और उसके बाद अगर जिन्हें दहशतगर्दी से जिन्हें सबसे ज़्यादा खदशात है, जो पाबंदियाँ लगाते हैं, उन्हें कोई कंसर्न नहीं है। अमेरिका की हम बात करते हैं, वो अब इनके साथ ट्रेडिंग कर रहे हैं, जो चीज़ कमी का सामना करना पड़ेगा वो इंपोर्ट कर लेंगे। सऊदी अरब समेत दीगर ममालिक उस मसले को हल करने के लिए बैठना चाहिए, वरना खुद ही मुतासिर होंगे। बहुत शुक्रिया राव साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया, लेकिन इतना ज़रूर है कि ये शायद UAE या आने वाले वक्तों के अंदर सऊदी अरब और बहरीन के लिए मसला होगा, क्योंकि जो कारोबार कतर करता है वो कारोबार खत्म होते हुए सेल्फ सफिशिएंट होता जाएगा कतर बहुत सारे मामलों के अंदर, और फिर हो सकता है कि ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज़ हो उनके लिए। हमारे आज के शो से इतना ही, हमें फीडबैक जरूर दीजिएगा, बाखबर सुब के नाम से फेसबुक ट्विटर दोनों पर मौजूद हैं। अपना ख्याल रखिए, पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए दुआगो रहिए। अल्लाह हाफिज़ नासिर।